1940 में कलादाद लाहौर की मंजूरी के बाद हर गुजरते दिन के साथ मुतालब पाकिस्तान में तेज़ी आती जा रही थी क़ायद अज़म अब मुसलमा तौर पर पूरे हिंदुस्तान में मुसलमानों के सबसे बड़े रहनुमा तस्लीम किए जाते थे ऐसे वक्त में हम देखते हैं कि सात मई उन्नीस को निज़ाम हैदराबाद दकन मीर उस्मान अली ख़ान बहादुर का एक टेलीग्राम कदा अजम को मौसू हुआ जिसमें निज़ाम हैदराबाद कहते हैं कि मैंने सुना है कि आप मालाबार हिल वाला अपना बंगला फ़रोख्त करने के ख्वाहिशमंद हैं अगर ये खबर दुरुस्त है तो क्या आप जैन यार जंग को इजाज़त देंगे कि वो प्रॉपर्टी का जायज़ा लेकर मेरी हुकूमत के लिए इसकी कीमत का तयन कर सके वाज़ाह है कि ज़ैन या जंग वही आर्किटेक्ट हैं जिन्होंने हज़रत इकबाल के मकबरे का डिज़ाइन तैयार किया था मालाबार हिल का ये बंगला जो साउथ कोर्ट या जिना हाउस भी कहलाता है इस प्रॉपर्टी को कायद अज़म ने 1918 में ख़रीदा था उस वक्त ये गुआनी स्टाइल का बना हुआ एक आम सा मकान था जिसमें अप्रैल 1918 में रतन बाई जिन्हें रति जिना भी कहा जाता है वो कायद अज़म से शादी करके मुंतकिल हुई थी रति जिना उन्नीस में इंतकाल कर गईं बाद अज़ा क़ायद अजम इंग्लिस्तान मनतिल हो गए थे उन्हें कांग्रेसी हल्के में एक नाकाम सियासतदान करार दिया जाता था उन्नीस सौ चौंतीस में इंग्लिस्तान से वापस आकर उन्होंने ऑल इंडिया मुस्लिम लीग को नए सिरे से मनज़म किया पंजाब में मुस्लिम लीग को मकबूल बनाने के लिए कई इकदाम किए अमामा इकबाल से मुसलसल रबते में रह कर उनसे सलाह मशवरे करते रहे उसी दौर में उन्होंने अपनी बम्बई की रहाइश को नए सिरे से तामीर करने का फ़ैसला किया उन्नीस सौ छत्तीस में उन्होंने हिंदुस्तान के मशहूर अंग्रेज़ आर्किटेक्ट क्लाड बॉटले की खदम्त हासिल कि और अपने पुराने मकान को तोड़वा कर बहरा अरब के किनारे ऊंचाई पर वाक़ एक इंतहाई हसीन मकाम पर पंद्रह हज़ार चार सौ सड़सठ मुरबा गज़ के रकबे पर फैली अपनी जायदाद पर एक छोटा सा पैलेस तमीर करवाया कायद अजम के इस बंगले की तमीर पर उस वक्त की इंतहाई खतीर रकम दो लाख रुपये खर्च हुए थे इसमें लगाए गए मार्बल और बंगले के फ़र्नीचर की शोहरत दूर तक फैली हुई थी कायद अजम अपनी बहन फ़ातमा जिना के हमरा इस मकान में 1940 में मुंतकिल हुए याद रहे कि ये वही साल है जब उन्होंने मार्च 1940 में मुसलमानों के लिए एक अलहदा और आज़ाद रियासत का मुतालबा भी किया था आठ मई उन्नीस सौ चवालीस को कायद अजम ने निज़ाम हैदराबाद के टेलीग्राम का जवाब देते हुए जैन या जंग को प्रॉपर्टी के मायने की इजाज़त दे दी थी तीन जून उन्नीस सौ चवालीस को कायद अजम ने निज़ाम हैदराबाद को एक तफसली ख़त भेजा उन्होंने निज़ाम हैदराबाद की जानब से आने वाली प्रॉपर्टी की ऑफर को मुस्रद करते हुए उस प्रॉपर्टी की असल मुमकिन कीमत और अहमियत से आगा किया उन्होंने निज़ाम हैदराबाद को ये भी वाजह किया कि उन्हें इस प्रॉपर्टी को कम कीमत पर बेचने की कोई हाजत नहीं है दस्याब मालूम के मुताबिक कायद अज़म को पाकिस्तान मुंतकली से कबल इस प्रॉपर्टी की कीमत अट्ठारह लाख रुपये मिल रही थी मगर वो उसको बीस लाख रुपए में फ़रोख्त करना चाह रहे थे उनकी सवान लिखने वाले हैक्टर बोलेथो ने आर्किटेक्ट क्लाट बाटले से लिए जाने वाले इंटरव्यू के हवाले से लिखा है कि दरअसल कायद अज़म को इस मकान से इतनी उनत थी कि वो उसको बेचना ही नहीं चाहते थे कायद अज़म की पाकिस्तान मुंतकली के बाद भारतीय कानून की नज़र में ये एक लावारिस जायदाद बन चुकी थी पंडित नेहरू ने जाती तौर पर इस जायदाद की हिफाजत करना चाही, ताहम हुकूमत हिंद पर दबाव बढ़ रहा था कि ये जायदाद भी उसी तरीके से पाकिस्तान से आने वाली किसी हिंदू फैमिली को उसके क्लेम पे मुंतकिल कर दी जाए जिस तरह इंडिया छोड़ कर जाने वाले दूसरे मुसलमानों की जायदाद मुंतकिल की गई है ये जायदाद अब इंडिया की वजारत ख़ारजा की निगरानी में है पाकिस्तान वक्तन फक्तन इस जायदाद के हसूल के लिए कोशिशें करता रहा है ताकि ताकिदम की इस जायदाद पर पाकिस्तानी कौंसलेट खोल कर इसे कायद अज़म की यादगार के तौर पर महफूज बनाया जा सके तहम आखिरी इतलात के मुताबिक सन दो हज़ार में इंडियन हुकूमत ने इस जायदाद को आर्ट एंड कल्चर सेंटर में तब्दील करने का फ़ैसला कर लिया था अब इस जायदाद के हसूल की कोई कोशिश मुमकिन नज़र नहीं आती है